1660 सुपर का कार्ड एक आया, ये भी चेक करते हैं। कैमरे में है तो देखने में कार्ड साफ़ ही है, दूसरी साइड से भी देखें तो साफ़ ही है कार्ड, लेकिन ये डिस्प्ले नहीं दे रहा। अभी इसको कैमरे में चेक करते हैं। मेन आईसी की भी इसकी ठीक है। कार्ड देखने में तो सारा सही है। क्या मसला कार्ड तो देखने में सारा साफ ही लग रहा है, डैमेज नहीं है कोई। या तो इसका सॉफ्टवेयर कैश हुआ बायोस का, वो एक दफ़ा करके देखते हैं। ये थोड़ी सी आईसी इसकी गंदी नज़र आ रही है, जंग वगैरह लगा हुआ, इसको वगैरह साफ़ करते हैं। हो सकता है इसकी वजह से चिप एक्टिव ना हो रही हो।